हेलो दोस्तों, मैं रविशंकर और आप देख रहे हो वीडियो यूट्यूबर। दोस्तों, आज की वीडियो में काफ़ी कमाल की चीज़ें आप लोगों को दिखाने वाला हूँ। देखिए ये वीडियो का एंड तक। और ये है दोस्तों ट्राइपॉड, जो कि 1600 रुपये का पड़ता है। इसका फ्लिपकार्ट पे 1999 रुपये दाम था, जो कि सेल्स ऑफर में चल रहा था। तो 424 रुपये इसका रेट पड़ा। 40 रुपये डिलीवरी भी इसके साथ में है दोस्तों। फुल लेके 424 रुपये का हुआ है, जो कि मेरे एड्रेस पे आ चुका है। मैंने अपना एड्रेस भर दिया फ्लिपकार्ट में और ये आ चुका है। तो चलिए फिर आज इसका अनबॉक्सिंग करते हैं और आप लोग को दिखाते हैं कि आगे का क्या ऐसे है। तो देखिए दोस्तों, ये रहा मेरा ट्राइपॉड, जो कि 3130 हार्ड का है। उसका रियलिटी एंड लीवर्स है, जो कि बहुत कमाल का इसमें है दोस्तों। ये सेल्फी स्टैंड के काम भी आ सकता है आप चाहें तो। अभी मैं आप लोगों को दिखाऊंगा इसको अनबॉक्सिंग करके। इसमें कमाल की चीज़ें दिया हुआ है, जो कि बहुत आप लोगों को बेहतरीन तरीके से पसंद आएगा दोस्तों। तो मैं सोचा कि ट्राइपॉड आप लोगों को दिखाऊँ अनबॉक्सिंग करके। देखिए दोस्तों, ये रहा ट्राइपॉड, जो कि यहाँ पे सामान निकल चुका है। अब दिखाऊंगा मैं दोस्तों आप लोगों को ट्राइपॉड कैसा है, इसके पूरे फैसिलिटीज क्या है दोस्तों। तो ये रहा ट्राइपॉड और ये निकल गया है दोस्तों। तो मैं इसे लगा दे रहा हूँ। हुआ क्या फिर दोस्तों, इसे टेकअप कर देंगे जितना बड़ा रखना चाहते हैं। तो ये हो गया। इसे आप दोस्तों जैसे चाहें वैसे कर सकते हैं। दोस्तों, ये क्या होता है, ऑर्डर से आता है तो थोड़ा इसका जो है थोड़ा मजबूती में आता है, बट ढीला हो जाने की वजह से काम नहीं करता है। तो अभी मैं नया मंगाया है, देखिए ऐसे निकल गया। तो मेरे पास तो एक और स्टैंड है, बट आप लोग जो भी मंगाइएगा वहीं पे तुरंत खोल के देख लीजिएगा, नहीं तो ऐसे आपको दिखने को मिलेंगे। देखिए अभी ये निकल गया है, तो मुझे तो लग रहा है खराब है, फिर भी आप लोगों को दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। और देखिए दोस्तों, ये हो गया मेरा सेल्फी स्टैंड खड़ा। और फिर साथ में देता है ये स्टैंड, और फिर इसके साथ में दोस्तों देखिए ये दिया है मोबाइल पिकअप करने वाला, जो कि आप चाहें तो इस पर पिकअप कर सकते हैं। यहाँ पे इसे कस देना है, आप चाहें तो सेल्फी स्टैंड को भी लगा सकते हैं। तो दोस्तों मैं इसे ही कस दे रहा हूँ, मेरे पास सेल्फी स्टैंड भी था, तो मैं उसे नहीं स्वयं इसे ही कसना चाहता हूँ ताकि रहे। तो देखिए इसे कस देंगे ऐसे। कसने के बाद दोस्तों आप चाहें तो इसे इस साइड में कर लीजिएगा तो बेटर रहेगा। जो कि मेरा ये सामने वाला ट्राइपॉड में जो खड़ा है वो ऐसे ही है। तो ये हो गया दोस्तों। और देखिए इसे मैं छोटा करके यहीं पे पिकअप कर दे रहा हूँ। ये रहा मेरा ट्राइपॉड दोस्तों। चलिए मैं फिर दूसरे चीज़ों की अनबॉक्सिंग करके दोस्तों, वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, ताकि कोई भी वीडियो डाले तो आप लोगों के पास नोटिफिकेशन आता रहे। चलिए दोस्तों, वीडियो को एंड करते हैं, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए वंदे मातरम।